ये सिर्फ एक ड्राइव नहीं, so much ये fun. दोस्ती का सफर I know, right? छोटे Best से day येलो चिक्स ever. प्यारी सी कार चलाते हुए और उनके साथ आए क्यूट बिल्ली जो गुपशप में मसरूफ है। कभी हंसना कभी बातें, हाँ मुल्क खुशी ही खुशी। ये मंजर याद दिलाता है कि जिंदगी का सफर तब खूबसूरत होता है जब सांस अपनी हो। अगर आपको भी ये दोस्ती पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।